कृष्ण प्रसाद हाँ एंड व्हेन दे आर टेलिंग दिस टू दैट ऋषि हाँ सो व्हेन ऋषि हर्ड दिस ही बिकेम सो ऑब्जर्व्ड इन द लव ऑफ इन द प्रेम ऑफ ठाकुर जी दैट हाउ मर्सीफुल ठाकुर जी इज. Somebody came to just take prasad as a food. And what he gave them 100 years in Vaikunth, Rama Vaikunth. So why this king and that queen is telling their story? Just to boost the confidence, boost the motivation of the other person who is doing bhajan. So in the same way, Narad ji is telling his story. To whom? To Ved Vyas ji. Narad ji is saying, O Ved Vyas, in my previous life, I was a son of a maid servant. And I was a child of 5 years. And I used to serve some rishis who came there to stay in our village for 4 months, to observe Chaturmas. And they were observing Chaturmas, they used to do Harikatha and offering prasad, and I am serving them. And I am serving them, and I was very pure-hearted. So what Rishi did, they provided their mercy to me because I was not very notorious. I was very simple, and I was very I was always willing to hear Harikatha from their lotus mouths. So when they saw these qualities in me, they started loving me, and they always saying, O Narad, please bring some water for us. O Narad, we need this. Could you please get this for us? In this way, Narad ji is serving all those sadhu. And one day, when Narad ji heard in the Harikatha, he heard the importance of Vaishnava Uchishta, the remembrance of the Vaishnava, the value of Uchishta of Vaishnava. So one day he asked all those rishis that, can I take this, take your prasad? Then they allowed Narad ji, and when Narad ji took that prasad, so Narad ji is telling his experience, O Ved Vyas, just by taking that Uchisht prasad, I got the sixth stage of Ruchi. Ruchi is sixth stage. First is Shraddha, Sadhusang, Bhajan Kriya, Anarth Nivritti, phir kya hai? Nishtha Ruchi. So he got this stage of Ruchi. Just by taking that Uchisht prasad of Vaishnav. So why Narad ji is telling all this thing? Narad ji is telling to all of us that if we'll try to serve Vaishnav, then we will easily get this thing, which is very difficult to achieve this position, but only by serving Vaishnav we can attain that thing. So in this way, Narad ji is telling so many things here. Gurudev will speak now. So one more thing I just want to tell here. When Shaunakadi, when they asked six questions to Sut Goswami, six questions, what was the six questions? First was, Atma Punsam Ekantik Shreya, and the easiest way to worship Lord in this Kaliyug, and pastimes of Vasudev, Dwarka Mathuresh and Braja Krishna, and pastimes of all avatar, and fifth question was Yash Katha of Krishna, like Rasa Lila and all, and sixth question was Krishna Swadham Upagate, so Dharma ne kaha par sthan liya. This was the sixth question. So when Sudh Goswami is telling the answer, he is providing his obeisances to his Gurudev, Yam Praprajanta Manupetam Apeta Krityam. So in this shloka, there is very vast commentary by Vishnu Chakravarti Thakur on this shloka. So I am just taking one point here. He said, Sarva Bhut Hridayeshu Muni Manutasmi. O Shukdev, you are residing in the heart of all the jivas in this world. So why Sudh Goswami is requesting like this? Is, doing his stuti in such a way that you are staying in heart of all the people. So here Vishnu Chakravarti Thakur said, because the first question is how we can satisfy Atma, Atma ko shanti kaise mile. So and he is going to answer the question. So he is requesting Shukdev Goswami, O Shukdev Goswami, please come and sit in my heart. And you answer it.
all the questions, whatever questions Shaunakadi Rishi asked, you come in my heart and speak. That's why he's requesting in such a way, and he's doing pranam in such a in this shloka, yam praprajantam anupetam apeta krityam. So here, who will get all this knowledge? Who can attain all this knowledge and all this thing? Only two, three qualities are required, that we should be pure hearted and we should have the seva mood, because sevan mukhe jivado svayam smrutada. If our mood to serve Krishna, then automatically, and if we are serving, then automatically we will get all the knowledge of the scriptures by the mercy of Gurudev. So, Gurudev Vasogi, Hare Krishna, Vancha Kalpatru Vyasa, Kripa Sindhu Vaivacha Patita Nam Pavne Bhyo Vaishnu Vidya Namah. आप बोलोगे? मैं मेरे बाद में बोलूँ, ठीक? और कौन बोलेगा? अरे हाँ, निताय बोलोगे? हाँ, पाँच मिनट बोलना, ठीक? तुलसीदास है? अरे तुलसीदास चंदन की से? अरे ओम अज्ञान तिमिराम दस्य ज्ञानांजन शलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः। गुरवे गौरचंद्राय राधिकायै स्तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौरभक्तवृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 बोलो हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। सर्वप्रथम मेरे गुरुपाद पद्म नितलीला प्रविष्ट विष्णु पादष्टो दर्शत श्री श्री श्रीमद भक्ति श्री रूप सिद्धांति गोस्वामी महाराज के चरण कमल में अनंत कोटि साष्टांग दंडवत प्रणाम करता हूँ। तत्पश्चात मेरे शिक्षा गुरुपाद पद्म नितलीला प्रविष्ट विष्णु पादष्टो दर्शत श्री श्री श्रीमद भक्ति वेदांत श्रील नारायण गोस्वामी महाराज के चरण सरोज में श्रद्धा पुष्पांजलि अर्पण करता हूँ। उपस्थित समस्त वैष्णव वैष्णवियों को यथायोग्य प्रणाम करता हूँ। गतकल हम लोग श्रवण कर रहे थे नारद जी व्यास देव को अपना अनुभूति का बात बता रहे हैं। जीवन में इतना बड़ा मैं भक्त कैसे बना, वैष्णव में कैसे बना, मतलब गुरुदेव अपना अनुभूति अपना शिष्यों को बताते हैं, मैं भी एक दिन इतना बड़ा साधु बना तो बना कैसे। गुरुजी अपना अनुभूति की बात अपना शिष्यों को बताते हैं। तब गतकल्य श्रवण कर रहे थे केवल वैष्णव का सेवा। यहाँ पर विश्वनाथ चक्रधर टीका में बताते हैं भगवत भक्ति में अगर जल्दी से जल्दी कोई प्रवेश करना चाहते हैं कहते इससे सबसे सरल उपाय क्या है। विश्वनाथ चक्रधर कहते हैं कहते सबसे सरल उपाय है कहते वैष्णव की सेवा से, गुरु वैष्णव की सेवा से जितने जल्दी हम भक्ति में प्रवेश कर सकते हैं अपना साधन भजन से उतना जल्दी हम भक्ति में प्रवेश नहीं कर सकते हैं। ये अनुभूति की बात कहते हैं क्योंकि वैष्णव रे आवेदने कृष्ण दयामय एह न पामर प्रति हवन सदय। जब हम सचमुच से किसी वैष्णव की सेवा करें, जब वैष्णव प्रसन्न हो जाए तो हमारी हो करके वो ठाकुर जी को प्रार्थना करते, ठाकुर जी ये जीव को ऊपर में आप कृपा करो, देखो कितना सेवा कर रहा है। अगर वैष्णव खुश हो जाए, गुरुदेव खुश हो जाए, ठाकुर तो अपने आप खुश हो जाएंगे। इसलिए जिस समय भगवान राम लक्ष्मण कहाँ पर गए, मिथिलापुरी दर्शन के लिए गए, उसी समय में मिथिलापुरी जब दर्शन कर रहे थे, जब राम लक्ष्मण गए दर्शन करने के लिए, क्या दोनों की जोड़ी क्या सुंदर, एक श्याम रंग के और एक गौर रंग के, एक पीताम्बर पहने और एक नीलाम्बर पहने। कहते जो एक बार देख लेना उनको हल्ला मचा देते, क्या दो सुंदर बालक आए हैं,
और जिधर जाओ ना बोले श्री राम लक्ष्मण की, वहां सर्वत्र जय जयकार हो रहा था। जो सुने वही आते दर्शन करने के लिए, कोई झरखो से दर्शन करते हैं, कोई छत के ऊपर से दर्शन कर रहे थे। अभी जो झरखे से दर्शन कर रहे थे उनको तो दर्शन हो रहा था, लेकिन जो छत के ऊपर से दर्शन कर रही थी कहते उनको तो पूरा दर्शन नहीं हो पा रहा था। बोले क्यों? कहते राम मर्यादा पुरुषोत्तम है, वो कभी भी सर उठा करके कभी नहीं देखते थे। जब चलते थे सर को नीचा करके, हैं, सर को नीचा करते हुए चलते थे। कहते वो कभी पराई स्त्रियों को कभी भी सर उठा करके उन्होंने कभी नहीं देखे, हैं, इसलिए सर नीचे करके जा रहे थे। इतने में जो छत ऊपर में खड़ी हुई थी अभी प्रभु को दर्शन करने के लिए चाह रहे थे, लेकिन प्रभु का सर नीचे करके जा रहे थे। इतने में उन लोगों ने थोड़ा खांसे, मतलब खांसेंगे तो थोड़ी सी ऊपर हो सकता है, देखेंगे तो प्रभु का दर्शन हो जाएगा, लेकिन भगवान तो मर्यादा पुरुषोत्तम है, वो कभी सर उठाकर देखते नहीं, वो चलते जा रहे थे। लेकिन पीछे पीछे लक्ष्मण चल रहे थे। बोले लक्ष्मण कौन? बोले ये गुरु है, लक्ष्मण ये गुरु है, हैं। कहते गुरु का काम क्या है? बोले जीवों को भगवान को साथ में मिलाना, ये गुरु का काम है। और गुरु जी बड़े दयालु, गुरु जी बड़े कृपालु है। इतने में से लक्ष्मण जी प्रार्थना किया, बोले प्रभु जी देखो आपका छत के ऊपर में आपका कुछ भक्त लोग खड़े हैं, आपको दर्शन करना चाह रहे थे, थोड़ा देखो। राम ने बोले लक्ष्मण ये जनकपुरी मायापुरी, खबरदार इधर उधर मत देखा करो, सर नीचा करके चलो, हैं, सर नीचा करके चलो। लेकिन और जब थोड़ी दूर गए फिर उन्होंने खांसे, बोले प्रभु थोड़ा ऊपर तो सर उठाए, दर्शन तो हो। तभी उन्होंने किया ही नहीं, जब उन्होंने किया ही नहीं इतने में लक्ष्मण फिर प्रार्थना किया, बोले ठाकुर जी थोड़ी सी दर्शन करो, आपका भक्तों को थोड़ा दर्शन दो। जब बारम्बार गुरुदेव भगवान को प्रार्थना करते हैं, हैं, ठाकुर को करना पड़ता है, क्योंकि वैष्णव रे आवेदन कृष्ण दयामय। जब वैष्णव लोग हमारी हो करके, गुरु वैष्णव हमारी हो करके ठाकुर जी को प्रार्थना करते हैं ना, ठाकुर जी नहीं चाहने पर भी ठाकुर को दर्शन देना पड़ता है। ठाकुर नहीं चाहने पर भी, क्योंकि भक्त प्रार्थना कर रहे हैं ना, गुरु जी प्रार्थना कर रहे हैं, उनको दर्शन देना पड़ेगा। तब भगवान ने थोड़ी सी ऊपर झाँक के, बस ऊपर देखते ही जितने सखियां थी ना, एक बार प्रभु राम का रूप देखते ही सबके सब बेहोश हो गए। सब जब होश आया ना, राम को पीछे सबके सब पड़ गए, बोले हमसे शादी कर लो, ब्याह कर लो। राम बोले लक्ष्मण पहले से बोल रहा था ऊपर देखा मत करो, अभी तू ही शादी कर ले सबसे। इसलिए बोले कोई बात नहीं, द्वापर युग में सबके सब गोपी बन करके आओ, तुम्हारी इच्छाओं को पूरी करेंगे। तो यहाँ विश्वनाथ चकुर ठाकुर यहाँ कहते हैं, कहते वैष्णव की सेवा से और भक्तों की उचिष्ट से भगवान जितने जल्दी भगवत प्राप्ति हो सकता है, कहते उतना जल्दी अपना साधन भजन के बल से हम प्राप्त नहीं कर सकते हैं। इसलिए बोले एक आरोह पंथा और एक अवरोह पंथा है, एक मार्जार न्याय और एक मर्कट न्याय है, एक मर्कट न्याय और एक मार्जार न्याय। इसलिए कहते अगर हम लोगों ने, अगर गुरु वैष्णव के आनुगत्य में हम अपना साधन भजन कर ही नहीं सकते हैं, इसलिए एक भक्त ठाकुर जी से प्रार्थना करते, बोले प्रभु जी हम तो कमर को कस करके हम रेडी है। बोले क्या? बोले माया में छलांग लगाने के लिए, एकदम कमर कस करके एकदम रेडी, हम माया में जाएंगे तो माया में छलांग लगाएंगे, माया में। लेकिन प्रभु आप बड़े दयामय हो, आप बड़े कृपालु हो, हाँ पतित पावन हो, कहते ना पतित पावन है तो तब अवतार मौसम पतित प्रभु ना पाई वे आर। लेकिन आप तो पतितों को उद्धार करने के लिए आए, पतित पावन हो, हम पतित में सबसे बड़े पतित हम हैं, आप सबसे बड़े पतित पावन आप हो, इसलिए हम दोनों में भी लड़ाई हो रही है। क्या लड़ाई हो रही है? हमारी चेष्टा है हम माया में जाएंगे, लेकिन आपका चेष्टा क्या है? जीव को उद्धार करना, पतितों को उद्धार करना। लेकिन प्रभु करते करते आप ही फेल हो गए और मैं पास हो गया। कहते आप फेल हो गए और मैं पास हो गया हूँ, क्योंकि मैं माया में छलांग लगा दिया, आप तो अब मेरे को उद्धार नहीं कर पाए, हैं, आप मेरे को निकाल नहीं पाए, हैं। इसलिए यहाँ पर
भक्त लोग कहते बोले प्रभु हैं, इसलिए आप भगवान बड़े दयालु, भगवान बड़े कृपालु है, हैं बड़े कृपालु है। अगर निष्कपट हृदय से अगर हम भक्तों का शरण में जाए, वैष्णव का शरण में चले जाए, तो कहते बड़े जल्दी से जल्दी हम भक्ति जगत में बढ़ सकते हैं। अपना साधन भजन से इतना जल्दी हम भक्ति में प्रवेश नहीं कर सकते हैं, हैं? इसलिए यहाँ पर विश्वनाथ ठाकुर कहते हैं, अभी नारद जी को, नारद जी यहाँ पर कह रहे हैं बोले व्यास देव, अभी मैंने वैष्णव का अनुगत्य में, वैष्णव की कृपा से अभी मैंने भजन करना शुरू किया। जब मैंने भजन करना शुरू किया, भजन करते करते बताया ना, मेरे को हृदय में रुचि प्रकट हो गई, वैष्णव की प्रसाद पाते ही मेरे हृदय में रुचि, रुचि मतलब छठवां स्टेज, ये रुचि है। ये रुचि जब प्रकट हुआ, उतने में इसकी प्रभाव से मैंने क्या देखा है, इसकी प्रभाव से देखा कि जो स्थूल और जो सूक्ष्म शरीर, ये दोनों शरीर से हम बंधे पड़े हुए हैं संसार से, सूक्ष्म और स्थूल शरीर को इससे ही पड़े हुए। मैंने भजन करते करते हमने देखा ये स्थूल सूक्ष्म शरीर कैसे, ये आत्मा से ये अलग कैसे, ये चीज मेरे को अनुभूति होने लग गया है, मेरे को अनुभूति होने लग गया। इतने में कहते ज्ञान, ज्ञानम गुह्यतम जत साक्षाद भगवत दितम अन्न वचन गमिष्यन्त कृपया दीनवत्सल। अभी जब मैंने उनको अनुराग पूर्वक निष्पाप होकर के जब संजत हृदय से उनकी सेवा और उनकी आज्ञा को, वैष्णव को मैंने जब आज्ञा को मैंने पालन करता था, इसको देख करके वैष्णव लोग प्रसन्न हो गए। वैष्णव लोग हमारे ऊपर में, वैष्णव लोगों ने कृपा की है, क्यों, निष्कपट रूप में मैं सेवा कर रहा हूँ, उनकी आज्ञा पालन कर रहा हूँ है, ये चीज को देख करके बड़े वैष्णव लोग प्रसन्न हुए। प्रसन्न हो करके मेरे को कौन सा ज्ञान, बोले ज्ञानम गुह्यतम जत्त साक्षात भगवत उदितम। कहते ना गुह्य, गुह्य तर और गुह्य तम, और उसके अंदर में भी सर्व गुह्यतम, इसलिए कृष्ण अर्जुन को कहते ना अर्जुन सर्व गुह्यतम भूय श्रृण में परम बच, उसके बाद में खृष्ट में तत्व बक्ष्यामी ते हितम। हे अर्जुन, चूंकि तुम मेरी भक्त हो, चूंकि तुम मेरी सखा हो, अभी तक मैंने तुमको जो ज्ञान की बात बताए, गुह्य गुह्य तर और गुह्य तम बात मैंने बता चुका हूँ, चूंकि तुम मेरे दोस्त हो, अभी मैं तुमको जितने गोपनीय में भी जो सर्व गोपनीय उपदेश तुमको दे रहा हूँ वो क्या है, मनमना भव, मद भक्त भव, माम जाजी और माम नमस्कृ है। भगवान कहते हैं मन और किसको मत दो, मन केवल मुझे ही दे दो, मत भक्त भव, मेरा भक्त भव मनो, मेरे को प्रणाम करो, मेरे को ही भजन करो है, ये सर्वज्ञ तम। यहाँ श्री नारद जी कहते हैं, कहते जब मैंने निष्कपट रूप में वैष्णव की हमने सेवा की, वैष्णव मेरी निष्कपट सेवा को भावना देख करके वैष्णव लोग मेरे से प्रसन्न हो गए, और प्रसन्न होकर के कृष्ण जैसे उद्धव, यहाँ पर कृष्ण जैसे उद्धव और अर्जुन को जैसे सर्व गुह्यतम उपदेश प्रदान किया था, कहते उसी तरह मेरे को ये साधु लोग भी जाते समय मेरे को ये सर्व गुह्यतम उपदेश मेरे को प्रदान की। बोले कारण क्या, बोले कारण यही था मेरी निष्कपटता और ये सेवा की भावना को देख करके। इसलिए पहले हम लोगों ने सुन करके आए थे ना, जिस समय में सौनक आदि ऋषि लोग कह रहे हैं, कहते व्यथ तम सम तत् सर्वम, बोलो कौन बोल रहे श्लोक को, हाँ सब सब तत्व तद अनुग्रहात ब्रूहु सिद्ध से शिष्य गुरव गुहम अप्युत। इसलिए यहाँ पर सौनक आदि ऋषि लोग कह रहे हैं सुत गोस्वामी हैं, कहते जो गुरुदेव कोई भी गोपनीय बात अपना हृदय में नहीं रखते हैं, किसको पास में, बोले सच्चे जब शिष्य को देखते हैं, सच्चे शिष्यों के पास में गुरुदेव कोई भी गोपनीय बात को नहीं रखते हैं, और अपना हृदय को खोल करके सारे गोपनीय की गोपनीय बात किसको बोल देते हैं, ऐसे जो निष्कपट जो शिष्य होता है उसको पास में गुरुदेव सारे बात को गुरुदेव बता देते हैं, हैं बता देते हैं।
इसलिए यहाँ पर भी कहते सर्वज्ञतम ज्ञान मेरे को प्रदान उन्होंने किया है। प्रदान करते हुए एक जब जा रहे थे उसी समय में मैं भी संतों के साथ में जाने के लिए तैयारी हुआ, कल सुन रहे थे ना, तैयारी हुआ। लेकिन मैया मेरे को बड़े प्यार करती थी, मेरे को बड़ी प्यार करती थी मैया, इसलिए लेकिन मैया तो हर समय मेरे को ज़्यादा अपना पास में रखना चाहती थी, लेकिन मैं चाहता था तो मैया किससे दूर रहो, क्यों? यदि संसार का जो ममता जो प्रेम है ना, ये सब बंधन का कारण है। संसार का जितने प्रेम ममता ये सब के सब बंधन का कारण है। इसलिए मैया चाहती थी जिसे एकदम मेरे को प्यार करे, प्रेम दे, एकलौता संतान, लेकिन मैं क्या चाहता था, इनसे दूर रहना। वो क्योंकि संसार का जैसे भरत महाराज हिरण का चक्कर में पड़ गए ना, हिरण के चक्कर में पड़ करके 3 जन्म तक उनका बर्बाद हो गया। इसलिए ये संसार का जो ममता जो प्रेम है ना, ज़्यादा नहीं करनी चाहिए। गुरुदेव कहते थे हमारे भक्त नारायण गोस्वामी महाराज, मंदिर में एक बच्चा रहता था जैसे गौर है ना, कोई छोटा है गौर कोई कोई बच्चा था। तब वो जब आए इतने में कार्तिक में परिक्रमा आता है, मथुरा में परिक्रमा आता है, पूरा ब्रजमंडल परिक्रमा आता था। अभी छोटे बच्चों को देख करके स्वाभाविक रूप में सब प्यार करते हैं, इस स्वभाव है बच्चे प्यार करते हैं अभी। और ये बच्चा भी छोटा बच्चा है ना, कोई बिस्कुट दे दिया, कोई थोड़ा पैसा दे दिया, टफी दे दिया, इसके चक्कर में धीरे धीरे ये भी उनको साथ में, इसके चक्कर में धीरे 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 वो भी धीरे धीरे उनको क्लोज होता रहा। क्लोज होते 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 अभी जब 1 महीना पूरी हो गया ना, अब घर में जाएंगे, जब घर में जाएंगे अभी वो भी रोने लग गया, बच्चा भी रोने लग गया, हैं दोनों रोने लग गए। गुरुदेव हमें सावधान करते थे, दोनों करते थे। कभी कभी वो बोलता था बेटा नहीं तो तुम मेरा बेटा हो जाओ, छोटा बच्चा देखने में छोटा बच्चा था, तुम मेरा बेटा हो जाओ, बेटा हो जाओ। लेकिन गुरुदेव ने बड़े डांट लगाया, तुम भजन करने के लिए आए ना, बेटा बनने के लिए आए हैं। इसलिए बंगाल में तो बड़ा चक्कर है, वहाँ पर देखोगे ना एक एक ब्रह्मचारी 2-3 माँ बाबा बना कर बैठे हुए, किसको बाप बना दिले, किसको माँ बना दिए, किसको ये सब बना देते हैं। गुरुदेव सावधान करते थे, बोले सावधान कहाँ, अपना पिता माता को छोड़ करके तुम मंदिर में आए भजन करने के लिए, और यहाँ आकर किसको बाप माँ बना रहे हो, हैं यहाँ आकर किसको बाप। गुरुदेव बड़े शासन करते थे, हैं बड़े सावधान करते थे, ये माया के चक्कर में पड़ना नहीं। पर लास्ट में क्या हुआ, गुरुदेव बोले लास्ट में क्या हुआ, ऐसे धीरे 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 करते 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 बच्चा फंस गया, और एक दिन उसने मठ छोड़ करके घर में चला गया। इसलिए गुरुदेव ये बात को बताते हुए कहते थे, बोले खबरदार जब तुमने पूरा घर बार छोड़ करके भजने के लिए आए, ये मंदिर में आकर बाप माँ मत बनाया करो, और किसकी चक्कर में मत पड़ा करो। यहाँ विश्वनाथ चक्र ठाकुर कहते जो माया है ना, कि जो माया है ना वो पता नहीं चलता है, वो सुई बन करके घुसती है, हैं ये सुई बन करके घुसेगी, पता नहीं चलेगा, ये पता नहीं चलेगा कब मेरे को फाड़ करके चली गई, और सुई बन करके घुसेगी, घुसते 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 धीरे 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 एकदम फाल बन करके निकलेगा, बस और फाड़ देगा। गुरुदेव कहते थे, इसलिए कहते साधु सावधान, साधु सावधान, भजन करने के लिए आए तो किसकी माया के चक्कर में, किसी के प्रेम के चक्कर में मत फंसा करो, नहीं तो बड़े गड़बड़ी है, फिर भजन भजन सब छूट जाएगी। यहाँ नारद जी कह रहे हैं, ये व्यासदेव अपना साधने की बात कह रहे हैं, कहते हैं मैया मेरे को ज़्यादा प्रेम करना चाहती हैं, लेकिन मैं जान बुझ कर क्या करता था, मैया से मैं दूर दूर रहता था, क्यों, मैं चाहता हूँ अपना प्रेम और प्यार को एक निष्ठ होकर के गुरु वैष्णव की चरण में उसको दूँ, हैं इनकी चरण में दूँ हैं। इसलिए तब वहाँ पर जिस समय साधु लोगों ने वहाँ से गए जाने समय उन्होंने किया कि उन्होंने बोले ओम नमः भगवते वासुदेवाय धीमहि प्रद्युम्नाय अनिरुद्धाय नम शंकर सनाय च। उन लोग ने ये मंत्र मेरे को प्रदान करके गए, बोले बेटा ये मंत्र को तुम जप करते रहना, हैं जप करते रहना, अभी अभी मैंने ये मंत्र को, हैं कहते मेरे को उन लोगों ने प्रेम भक्ति प्रदान करके मंत्र दे कर गए, अभी जब साधु लोग चले गए अभी मैं ये मंत्र को जप करते रहता था। ऐसे करते करते क्या हुआ, कुछ दिन बाद मेरी जो मैया थी ना, हैं मेरी जो मैया थी, इतने में उन्होंने
गई थी, ठीक रात का समय में गोदोहन करने के लिए गई, किसी जहरीले सर्प के ऊपर मैं प्यार पड़ा तो सांप ने मेरी माँ को काट दी। जब काट दिए, किसी ने आकर के बोला नारद जी तेरे मैया को तो सांप ने काट दिया। यहाँ पर कह रहे हैं, मैंने देखा भगवान का तो बड़ी कृपा है भगवान का तो बड़ी कृपा है, क्योंकि मैया थी मेरे बंधन में थी, मैया ही मैया तो मेरे को भजन के लिए जाना जाने नहीं दिया करती थी ना, साधुओं को साथ में मैं भी जाना चाह रहा था लेकिन मैया की वजह से जा नहीं पाया। अच्छा ही हो गया, मैया चली गई, अभी मेरे को तो भजन भजन में कोई बाधा देने के लिए कोई नहीं रहेंगे, अभी तो आसानी से मैं भजन करने के लिए जा सकता हूँ आसानी से। नारद जी यहाँ करे कहते तो मैं खुश हो गया, हैं मैं खुश हो गया, लेकिन यहाँ से क्या किया है भैया, जेकर हमारा आस तार करी सर्वनाश, जो मेरा आस करता है उसको मैं सर्वनाश कर देता हूँ, जदि ना छाड़े हमारा आस, अगर मेरा आस को नहीं छोड़ता है तब भी करूँ मैं अपना दासों का दास, तभी हम उसको दासों का दास बनाता हूँ हैं। लेकिन हम क्या है, अगर भजन करते करते थोड़ी इधर गड़बड़ी हो गया ना संसार की चीज है, कुछ छोड़े नहीं छोड़े पड़े माला छोड़ देंगे, बोले भगवान ने हमारे साथ में यही किया, हम भगवान की इतना भजन पूजा करता हूँ, ठाकुर जी हमारे साथ में यही किया, लेकिन अपना भोजन नहीं छोड़ेंगे, अपना घूमना नहीं छोड़ेंगे, अपना सोना नहीं छोड़ेंगे, क्या छोड़ देंगे माला, मतलब माला छोड़ने के लिए पहले तैयारी बैठी, ये माला कब छूट जाए, ये भजन कब छूट जाए हमारे, उसको मतलब तैयार उसको पूरा बैठे ये माला छोड़ने के लिए पहले ही बैठे, कि और किस चीज़ को हमारे गुरु जी और कोई चीज नहीं छोड़ेंगे, घूमना नहीं छोड़ेंगे, खाना नहीं छोड़ेंगे, कुछ नहीं छोड़ेंगे, माला ही माला छोड़ देंगे। इसलिए श्रीवास पंडित का, श्रीवास पंडित बेटा कितना प्यारा होता है, श्रीवास पंडित का एक बेटा जब शरीर छोड़ दिया, जब श्रीवास पंडित को पता चला, जब देखा बेटा मर गया, आकर के पहले जितना खुश होकर नाच रहा था ना, उससे और भी ज्यादा खुश होकर छलांग लगाकर नाच रहा था है। महाप्रभु सर्वंतर जब सब जानते हैं, महाप्रभु वाले आज मन में कोई आनंद नहीं आ रहा है, लगता है श्रीवास का घर में कुछ अनहोनी हो गया, हे श्रीवास पंडित छलांग लगा दी, बोले प्रभु आप साक्षात वैकुंठपति रहते हुए हैं, साक्षात वैकुंठपति आप रहते हुए हमारे घर में कभी अनहोनी हो सकता है। तब श्रीवास श्री अद्वैत आचार्य बोले प्रभु श्रीवास का जो एक लौता संतान ने शरीर छोड़ दिया, महाप्रभु इतना सुनते रोने लग गए हैं, कहते कृष्ण पुत्र शोक ना जानी लो जे महारे प्रेमे एमन संगत मुई छाड़ी ब केमन, बोले जिसने मेरे वजह से अपना बेटा का मृत्यु को शोक कभी उन्हें शोक नहीं माना, दुख नहीं माना, ऐसे संगत को मैं छोड़कर सन्यास कैसे लूं। तब भक्तों को पता चले गया, तो उसी दिन महाप्रभु और ज्यादा दिन घर में नहीं रहने वाले, महाप्रभु जल्दी जल्दी महाप्रभु जल्दी जल्दी सन्यास लेने वाले। इसलिए यहाँ पर कहते हैं हाँ, इंद्र को कह रहे हैं, जब इंद्र ने बारी बरसाया ना 7 दिन तक, जब उसको बाद में पता चला ये भगवान है, फिर इंद्र फिर डरते हुए सुरभि की अनुगत्य में गए कृष्ण के पास में माफ़ी मांगने के लिए। उन्होंने जब माफ़ी मांगी, भगवान बड़े डांट लगाए, ठाकुर जी उनको बड़े डांट लगाए, बड़ा बड़ा अभिमान हो गया था। तब कहते जैसे हम अनुग्र नाम हरि से तद धन सनी, मैं जिसको पर कृपा करता हूँ उसको सब कुछ को मैं अपहरण कर देता हूँ। फिर कहते हैं तद अधनम त्यजंतिया तत्जन दुख दुखिता, एक पेड़ कब तक एक चिड़िया रहता है पेड़ में बैठता है, जब तक पेड़ हरा भरा होता है, जो सारे पत्ते गिर जाए ना चिड़िया उड़ जाती हैं, चिड़िया उड़ जाती हैं। क्या देखना ये दुनिया में कब तक यार बंधु दोस्त रहते हैं, जब तक तुम्हारे पास में माल है। आप कैसे हो, बोले जब तक जेब में पैसा हो, पैसा गन और तुम कौन, पैसा गन और तुम, ये दुनिया बड़ा विचित्र है। इसलिए भगवान स्वयं कहते हैं, इंद्र को कह रहे हैं बोले कब तक ये सारा दुनियादारी रहते हैं, बोले जब तक माल है, बिना कारण से ना संबंध निकाल देंगे, हे मेरा अमुक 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 लगता है, लेकिन जब पैसा चली जाए ना, अगर दूर से दिखाई पड़े हे आ रहा है लगता है पैसा पैसा कुछ नहीं मांगे, वो झट अपना रास्ता को अपना दूसरा रास्ता बदला देता है। इसलिए यहाँ पर कहते हैं मैं क्यों भक्तों का सब कुछ हड़प किस लिए लेता हूँ, इसलिए लेता हूँ, कारण यही है
हैं, इसलिए वो मेरा भजन करना भक्ति करना चाहता है। मैं जानता हूँ ये सब चीज रहते हुए भक्ति नहीं कर सकता है। हैं विषय दूर कृष्ण जानी अनिश्चय, विषय का से बहुत दूर भगवान है, बहुत दूर है, इसलिए जानता हूँ भजन नहीं कर सकता। इसलिए भगवान कहते हैं मैं सब चीज को छीन लेता हूँ। छीनने पर क्या होता है, पर जितने सारे परिवार धीरे धीरे एक एक करके सब चले शुरू हो जाते। लेकिन भगवान फिर कहते हैं, फिर जब देखता हूँ, एक बार उन्होंने देखा बिजनेस फेल हो गया, सब कुछ खत्म हो गया, फिर वो क्या करते, दो बार कोशिश करता है भैया और तो दो बार और एक बार बिजनेस करे, हो सकता है सफल हो सकता है। भगवान खुद कहते हैं मैं बीच में खड़े हो जाता हूँ, भगवान खुद कहते हैं मैं बीच में खड़े होकर के ना उसको जितने मनोरथ है जो फिर बिजनेस करना चाहते हैं, मैं स्वयं बीच में खड़े होकर सब निष्फल कर देता हूँ, सब निष्फल कर देता हूँ उसको। जैसे स्वामी महाराज का जीवन में ये प्रत्यक्ष है, स्वामी महाराज ने उन्हें बहुत कोशिश की, कपड़ा का दुकान भी उन्होंने खोले, वो भी गया, फिर आकर के मथुरा में विश्राम घाट पर क्या करते थे, हेमदस्ता है ना, उसमें दवा को कूट कूट करके, जड़ी बूटी को कूट कूट करके दवा बनाकर पुड़िया बनाकर भेजते थे, हैं। उसको पहले उन्होंने बहुत कुछ कोशिश किया काम करने के लिए, लेकिन किसी काम से सक्सेसफुल नहीं हो पाए, सब फेल हो गया। क्यों? भगवान उनसे बहुत बड़ा काम कराना चाहते, जगत में हरि भक्ति को, विश्व में हरि भक्ति प्रचार कराना चाहते थे, इसलिए उनके जीवन में ना ये पूरा के पूरा जीवन में इनकी दिखाई पड़ता है। जो शुद्ध रूप में भक्ति करना चाहते हैं, यहाँ पर कहते हैं नारद जी कहते, फिर तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने नारद जी जब उसकी माँ ने शरीर छोड़ दिया, शरीर छोड़ते ही नारद जी कहते मैं मन मन में प्रसन्न हुआ हूँ। तो यहाँ पर और की बात करें, हाँ जान दे विद्वत, यहाँ पर कहते हैं जब कहते जब ये साधु लोगों ने मेरे को ये मंत्र दे करके गए, कि जब मैंने ये मंत्र को मैंने जप किया, ये मंत्र को कीर्तन करते करते जप करते करते, यहाँ पर कह रहे हैं देखो हमारी मन में बहुत सारे प्रश्न होता है। अब जैव धर्म देखना, वहाँ पर ब्रजनाथ विजनाथ में जो प्रश्न होता है, बहुत कुछ प्रश्न होता है हमारे अंदर में, बहुत कुछ प्रश्न, हम तरह तरह का जो सचमुच से भजन करना चाहते हैं। लेकिन देखना जब वो प्रश्न कर रहे हैं ब्रजनाथ विजनाथ प्रश्न कर रहे हैं, तब वो कह रहे हैं देखो ऐसे के प्रश्न किया, बोले देखो ये प्रश्न का उत्तर जब तुम स्वयं भजन करते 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 जब तुम्हारी अनुभूति होएगी, देखना अपने आप प्रश्न का सारे समाधान तुमको अपने आप मिल जाए। इसलिए अगर ये प्रश्न का उत्तर पाना चाहते तो क्या करनी चाहिए, उन्होंने क्या उत्तर दिया बोलो, जैव धर्म सुने ना क्या उत्तर दिया, बोले चिदानुशीलन करो। बोले चिदानुशीलन में सर्वश्रेष्ठ चिदानुशीलन क्या है, ये हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम राम राम, जोर से बोलो, बोले हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। तब कहते सर्वश्रेष्ठ दानुशीलन हरे कृष्ण महामंत्र, कहते ये हरे कृष्ण महामंत्र को अहरह, अहरह मतलब उठते बैठते सोते हर समय क्या करो, ये हरे कृष्ण महामंत्र को जप करो। करते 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 ऐसे कुछ उत्तर है जिसको आप आंसर को द्वारा शब्दों द्वारा अब अभिव्यक्ति नहीं कर सकते हो। जैसे रसगुल्ला है, अब रसगुल्ला कैसे मीठा है एक व्यक्ति को कैसे समझाओगे बताओ, जब तक तो कोई नहीं खाएगा वो समझा सकते हैं, समझा सकता है ऐसे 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 ऐसे, लेकिन जब कोई खाया हुआ होगा ना, बार रसगुल्ला कैसे एक बार खा लो, बार रसगुल्ला नाम लेते मुंह में अपने आप पानी आ जाएगी, क्यों रसगुल्ला खाए हो। इसलिए जब तक वो अनुभूति नहीं होता है ना तब तक नहीं हो सकता। इसलिए यहाँ पर नारद जी कहते हैं मैंने जब ये साधुओं को दिया हुआ मंत्र को, मैंने जब अहरह उस मंत्र को जप किया, कहते ये मंत्र जप करते करते कहते मेरी जितने जिज्ञासा है ना सब समाप्त तो हो गई। एक समय हमारे भक्ति वेदांत श्रील नारायण गोस्वामी महाराज बोल रहे थे, कहते मैं भजन करते करते मेरे मन में बहुत कुछ प्रश्न होता था, महाराज खुद कहते थे बहुत कुछ प्रश्न होता था, मैंने बहुत लोगों को पूछा ये प्रश्न, लेकिन उन लोगों ने जो जवाब दिया है ना मेरे हृदय में शांति नहीं मिला, मेरे को पूरा मेरे प्रश्न का उत्तर नहीं मिला, महाराज खुद कहते थे। लेकिन जब मैं धीरे धीरे हरिनाम करते गया, जब हरिनाम करते गया, हरिनाम करते करते
अपने आप सारे प्रश्न का समाधान हमें अपने आप मिल गया। अपने आप महाराज खुद कहते थे अपने आप सारे प्रश्न का समाधान मेरे को मिल गया। इसलिए ये हरिनाम जो चिदानुशीलन ये सर्वश्रेष्ठ चिदानुशीलन है ये हरिनाम। इसलिए यहाँ पर श्री नारद जी व्यास देव को कह रहे हैं, हैं कह रहे हैं देखो कहते यहाँ पर कहते देखो भगवान की जो नाम कीर्तन करना, भगवान की जस को गुणगान करना, भगवान की कथा बोलना, यही सब सर्वश्रेष्ठ वस्तु यही वस्तु है। इसलिए अगर ये चीज को कोई करता है, मुन्नी गौड़ क्या कहते हैं, भगवान का यही कीर्तन, भगवान की गुण कीर्तन करते करते जीवन का जितने संताप है, जीवन का जितना दुख है, सारे दुख जीवन का समाप्त हो जाता है, सारे दुख अपने आप समाप्त हो जाती है, केवल भगवत कथा कीर्तन और मंत्र जप के द्वारा। उसी समय में जब ये बात उन्होंने बताए तब श्री नारद जी को व्यास देव फिर प्रश्न करते हैं, बोले आप कृपा करके ये बताओ, बोले क्या है, बोले जिस समय ऋषि लोगों ने आपको मंत्र दे करके जब उन्होंने चले गए उसके बाद में फिर आपने क्या किया। तब यहाँ विश्वनाथ चक्र ठाकुर कह रहे हैं तो उन्होंने प्रश्न क्यों किया, बोले इसलिए प्रश्न किया, बोले हमें भी गुरुदेव मंत्र प्रदान करते हैं लेकिन ये मंत्र प्रदान करने का बाद फिर हम लोगों को क्या करनी चाहिए, आगे कैसे धीरे धीरे हमें साधन भजन में हमें आगे कैसे बढ़नी चाहिए, इसलिए आप मेरे गुरुदेव हो, आप कैसे फिर भजन साधन किया, फिर कैसे आपको भगवत प्राप्ति हुई, फिर आपने जैसे साधन भजन किया फिर मैं भी ऐसे साधन भजन करूँगा, इसलिए बताओ आपने क्या किया, हैं आपने क्या किया। तब उसको सुन करके श्री नारद जी कहते हैं जब मेरे माता जी ने शरीर छोड़ दिया फिर मैंने उत्तर दिशा का तरफ में चला गया। जब चला गया देखो यहाँ पर कुछ कथा नहीं, कुछ कुछ कथाकार गौड़ी वैष्णव ऐसी कुछ बात कहते हैं, जब हम भक्ति जगत में जाते हैं बहुत लोभनीय चीज़ हमें लुभाने के लिए कोशिश करता है, फिर अगर उसकी चक्कर में पड़ जाए ना फिर आगे भजन हम कर नहीं पाते हैं। जैसे चैतन्य चरितामृत में बताया ना, जैसे गुरुदेव ने ब्रह्मांड भ्रमित तो कौन भाग्यवान जीव गुरु कृष्ण प्रसाद पाए भक्ति लता भी, ब्रह्मांड भ्रमण करते करते किसी सौभाग्यवान जीव को ये भक्ति लता रूपी बीज जीव को प्राप्त होता है, फिर वो क्या करता है चारों तरफ में बाड़ लगा देता है, कोई बकरी गई आकर खा नहीं जाए हैं, उसमें ज्ञान कर्म कोई आकर के उसको बाधा नहीं दे हैं, फिर उसमें लोभ प्रतिष्ठा प्रतिष्ठा जिन वस्तु आकर उसको भजने से चुत नहीं कर दे, बड़ी बड़ी चीज आती है हैं, बड़ी बड़ी चीज उसमें आती है लाभ पूजा प्रतिष्ठा, लेकिन साधक क्या करता है उसको छिन्न भिन्न करते हुए आगे चलता है। इसलिए एक वैष्णव कह रहे थे जब श्री नारद जी भजन के लिए जा रहे हैं कि दो सेठ सेठानी थे उनको कोई बच्चा नहीं था, बहुत संपत्ति, नारद छोटा बालक था देखने में बड़ी सुंदर, अभी इनको देख करके बोले बच्चा तो कहाँ जा रहे हो इतने सुंदर बच्चा कोई अकेला, कहते बेटा हम दो सेठ सेठानी हमारे घर में अथा संपत्ति है लेकिन कोई बच्चा नहीं जो भविष्य में इसको भोग करे, इसलिए एक बार हमें अपना पिता माता बोल दो सारे संपत्ति का मालिक तू बन जाओ। उसने कहते मैंने वो लोभ भी त्याग दिया, बोले भैया अगर गोद में बैठूंगा ना एक ठाकुर जी का गोद में बैठूंगा, ये दुनिया में किसी की गोद में बैठना नहीं चाहता, उसका लोभ भी मैंने परित्याग किए। फिर जब और थोड़ी दूर गए कहते किसी राज्य में राजा नहीं था, वहाँ हाथी सोने का कलश लेकर घूम रहा था, जिसके सर पर डालेगा वही बनेगा राजा, वो हाथी ने क्या किया सोने का कलश का पानी ला कर इसके सर पर डाल दिया, सब लोग इनको पकड़ लिया, हमारा देश का राजा मिल गया, राजा मिल गया। बोले भैया बात क्या है, बोले तुम हमारा राजा, बोले किस चीज का राजा, बोले ये हाथी जिसके सर पर है सोने की कलश का पानी डालेगा वही राजा, तुम्हारे सर पर डाल दिए, बोले भाई राजा भाजा हम नहीं बनते हैं। कहते उसका मोह को भी मैंने त्याग दी, कहते ना जा पर कृपा हरि की वही ता पर कृपा करे सब कोई, इसलिए कहते उसका मोह भी मैंने त्याग दी। जा करके जब घोर जंगल में प्रवेश किया वहां सोने की खान मैंने देखा, सोने की खान मैंने उसका मोह भी मैंने त्याग दिया, करते हुए घोर जंगल में प्रवेश किया, देखा सुंदर एक सरोवर है जिसमें चार तरह का कमल फूल खिले हुए, बड़ी मीठी मीठी भीनी भीनी भवरा मडरा रहे हैं, पानी से बड़ी सुंदर खुशबू निकल रहा था, मैंने एकदम पेट भर करके मैंने वो पानी को पिया,
और पानी पी करके मैंने वहीं पर एक पीपल पेड़ के नीचे वहां पर बैठ करके गुरु जी ने हमें जो मंत्र प्रदान की थी, मैंने धीरे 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 वो मंत्र को मैंने जप करना शुरू किया। और ये मंत्र जप करते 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 क्या हुआ, धीरे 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 मंत्र जप करते करते मेरा जो मन है, जो विषय से संपूर्ण रूप में विषय से मेरा मन हट गया है। जब मन संपूर्ण विषय से मेरी मन हट गई, हटते ही इतने में ठाकुर जी का एक झलक मेरे को दर्शन मिला, मेरे को दर्शन मिला। इसलिए गुरुदेव कहते थे, देखो हमें जो गुरुदेव ने जो मंत्र प्रदान की है ना, ये मंत्र साधारण कोई वस्तु नहीं है। ये मंत्र को हमें अच्छे तरह से अच्छे आसन पर बैठ करके आचमन करते हुए, हाँ जब मथुरा में हम देखते थे महाराज जी जब मंत्र जप करते थे ना, पूरा अच्छे आसन पर बैठ करके सामने तुलसी को रखते थे, पंचपात्र की आचमन करते हुए और द्वादश अंग में तिलक लगा करके, तिलक कितना अंग में लगाना चाहिए, 12 अंग में तिलक लगानी चाहिए, इसे नहीं एक तिलक यहाँ पर लगा दिया और दूसरा तिलक लगाए नहीं। ये तिलक का बड़ी महत्व है, ये तिलक का बड़ी महत्व है। ललाट के सवाय नम उधर है नारायण बख्य माधव कंठे गोविंद दक्षिण पार्श्व विष्णु मधुसूदन त्रिविक्रम बामन श्रीधर ऋषिकेश पद्मनाभ है। ये जो भगवान का अलग अलग नाम है, ठाकुर जी तिलक रूप में हमारे शरीर में ठाकुर जी बैठे हुए है। इसलिए हरिभक्ति विलास में बताए कहते बगैर तिलक करते हुए मंत्र जप करने से जो फल मिलेगा, जो तिलक लगा करके मंत्र जप करते उसको 1000 गुण ज्यादा फल मिलेगा। जिसकी शरीर में द्वादश अंग में जिसका तिलक है, उसको शरीर में गंगा जमुना सरस्वती नर्मदे सिंधु कावेरी गीता सीता सरस्वती सावित्री राधा लक्ष्मी सबके सब उसको शरीर में निवास करते हैं। जो द्वादश शरीर अंग में 12 अंग में जो 12 तिलक लगाते, इसलिए 12 अंग में तिलक को अच्छे तरह से लगानी चाहिए, क्योंकि ये गोपियों की चरण धूलि है। नारद जी बताए ना, भक्त पद धूलि और भक्त पद जल, इसमें क्या है, ये भक्तों का चरण धूलि किसके, सबसे जो श्रेष्ठ भक्त ब्रज गोपियों की ये चरण धूलि है। इसलिए लगाते ही शरीर में अपनी आप हृदय में भक्ति की भावना अपनी आप जागृत होता है। इसलिए हमें 12 अंग में अच्छे तरह से तिलक को, 12 अंग में हमें ये तिलक को अच्छे तरह से लगानी चाहिए है। लगा करके कहते मैंने जब ऐसे करते करते हैं, जब धीरे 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 मैंने ये मन को संपूर्ण रूप में, ये मन को मैंने खूब ले आए धीरे धीरे मंत्र जप करते करते हैं, क्योंकि जो कृष्ण जो मंत्र है ना है, मंत्र के द्वारा क्या होता है, कहते ये जो हरे कृष्ण महामंत्र मिला फिर हम फिर गोपाल मंत्र काम गाए के कृष्ण मंत्र फिर क्यों जप करते हैं, कहते ये मंत्र को द्वारा जल्दी जल्दी जो मन वशीभूत होता है, जल्दी जल्दी है, जल्दी जल्दी होता है। इसलिए ये मंत्र साक्षात कृष्ण स्वरूप है। गोप कुमार क्या करता था, कामाख्या देवी से जो मंत्र मिला है वही मंत्र को जप करता था। जब पुरुषोत्तम मिलता था तब मंत्र जप करना शुरू कर देता था और वही मंत्र उसको भूर भुव मोह जन तप और सारे लोक को पार करते हुए कहाँ ले गए, गोलोक वृंदावन ले गए, कृष्ण दर्शन दे दिया, कृष्ण प्राप्ति उसको हो गई मंत्र जप करते करते। इसलिए नारद जी कहते हैं, इसलिए मंत्र को ऐसे नहीं बैठ गए मंत्र जप किया कि नहीं किया उठ गए, देखो नियम है गुरु जी से जो हमने मंत्र प्राप्त किया है, अगर कंटिन्यू उसको 3 दिन जप नहीं किया ना, मंत्र शक्ति धीरे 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 ये मंत्र शक्ति खत्म होने लग जाती है, मंत्र शक्ति धीरे धीरे खत्म होती जाएगी, एक दिन पूरा कुछ फल ही नहीं मिलेगा। इसलिए नियम है मंत्र को त्रिसंध्या ठीक ठीक से जप करनी चाहिए, त्रिसंध्या मंत्र को ठीक ठीक से सवेरे हम 2 बार कर लेते हैं क्योंकि दोपहर में इधर उधर काम में लग जाते हैं, इसलिए मंत्र जप करते समय कैसे अगर हो सके तो मंत्रार्थ को साथ में, मंत्र का जो मीनिंग अर्थ है थोड़ी बहुत कम से कम हम पता, गुरुदेव तो वैसे कहते थे मंत्र जप करते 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 मंत्र ही एक दिन साक्षात रूप में प्रकट हो जाते हैं और ये मंत्रार्थ को मंत्र ही स्वयं जना देते हैं। तब भी होने पर भी हमें थोड़ी बहुत मंत्र का जो मीनिंग है ना वो थोड़ी बहुत हमें पता होनी चाहिए, कम से कम मंत्र जप करते समय हमको ये ध्यान रखनी चाहिए ये मंत्र का इष्ट कौन है, ये मंत्र का इष्ट कौन है, हम स्वाहा मतलब क्या है, अपना हृदय के भाव को हम प्रकट करते हैं, प्रचोदयात, प्रचोदयात मतलब क्या है, प्रकृष्ट रूप में हमारे हृदय में ये मंत्र शक्ति प्रकृष्ट रूप में हृदय में
प्रकट हो जाए, साधारण रूप में उसका मीनिंग हमें पता होनी चाहिए। इसलिए नारद जी बात स्वयं कह रहे हैं, किसको? व्यास देव को। बोले व्यास देव, अगर तुम भी ऐसे हृदय में भगवान को प्रकट करना चाहते हो, तुमको कैसे करनी चाहिए साधन भजन? गुरुदेव अपना अनुभूति की बात बताते ना, वो अपना अनुभूति की बात बता रहे हैं। मैंने कैसे ये मंत्र जप करते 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 कैसे मेरा मन एकाग्र हो गया, अब मन एकाग्र होने पर कैसे हमें भगवत दर्शन हुई है, हैं? ये बात को बता रहे हैं। कहते उसको द्वारा किया हुआ, कहते उसको द्वारा मैंने करते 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 धीरे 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 भगवान मेरी हृदय में धीरे धीरे ठाकुर जी की दर्शन मिलने लग गया। मिलेगा तभी जब एक मन से मंत्र तो जप किए, जो हरिनाम भी करते हैं ना, इसलिए हरिनाम भी है, हरिनाम जप करने का नियम क्या है? नियम तो एक जगह पर बैठ कर करनी चाहिए। कभी कभी मैं थोड़ा घूम कर कर लेता हूँ, इसलिए मेरे को शुगर है। डॉक्टर ने कहा 4-5 किलो आपको मीटर चलना है, 4 किलोमीटर। मैंने देखा कि साथ में अभी कोरोना कहाँ जाए, इसलिए मंदिर दर्शन हो जाए। लेकिन नियम है, कुछ समय ऐसे निकालनी चाहिए जो एक जगह पर बैठ करके, एक जगह पर बैठ करके। हाँ, हम देखते थे महाराज जब हरिनाम करते ना, हमारे भक्त नारायण गोस्वामी महाराज पूरा एक जगह पर बैठ करके हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हृदय से पुकार पुकार कर करते थे। और इसमें जो महामंत्र है ना, इसमें संबोधन पद जो हरे, ये सप्तमी तक, उसके बाद में संबोधन में हरे होता है, हैं? हरा शब्द से कृष्ण, ये जितने सारे संबोधन पद, संबोधन समझते हो, उसमें सप्ती विभक्ति, प्रथमा द्वितीय तृतीय चतुर्थी पंचमी षष्ठी सप्तमी, सप्तमी तक सब जैसे राम राम रामा, संस्कृत तो पढ़ेगी नहीं थोड़ी बहुत, और लास्ट में सप्तमी को बाद में जो शब्द आता है उसको संबोधन कहते हैं। हाँ, जैसे हाँ, जैसे हे राम हे कृष्णा, ये सबके सब उसमें जो शब्द, ये संबोधन का पद है, सारे संबोधन। संबोधन मतलब किसी को जैसे स्वागत करते हुए संबोधन करके जो बोलते हो, ये हरे कृष्ण महामंत्र, ये संपूर्ण एक श्लोक है, ये सबके सब संबोधन पद है। इसलिए जो हरे कृष्ण महामंत्र, हे राधे हे कृष्ण, आपकी सेवा छोड़ करके हम इसी जग संसार में आ करके ये दुख कष्ट को भोग कर रहे हैं, आप कृपा करके पुनः अपने चरण की सेवा हमें प्रदान करो। उसका तो बहुत रसिक अर्थ भी है, लेकिन साधारण रूप में जो साधक, साधारण साधक जो हरिनाम कर इस रूप में, लेकिन करते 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 जब धीरे धीरे हृदय निर्मल होती जाएगी, उसमें तो कितने सुंदर अर्थ है। राधा कृष्ण कैसे निकुंज में विहार करते हैं, राधा रानी कैसे कृष्ण को ले जाते हैं, कृष्ण कैसे राधा रानी को कुंज में नहीं लाते, ले जाती, बड़ी उसमें रसमय अर्थ है। लेकिन हम साधक का जीवन में साधारण रूप में सेवा के लिए हमें प्रार्थना करनी चाहिए। इसलिए आप लोग देखना, बहुत दिन तक हम मंत्र जप करते करते, कभी कभी बहुत दिन तक भजन करते करते फिर भजन छोड़ देते, सब छोड़, भजन भजन माला फला छोड़ छाड़ कर फिर कहाँ चले जाते। बोले भैया ऐसे क्यों होता है? क्या कमी? क्या मंत्र में ना कमी? हमारी अंदर में कमी, हमारी अंदर में ना कमी, मंत्र में है, बताओ कमी हमारी अंदर में। क्योंकि जैसे हरिनाम करनी चाहिए, हम वैसे हरिनाम नहीं किया, इसलिए एक दिन छूट गया। अगर सचमुच से हृदय से रो रो करके हरिनाम करे ना, बैठ करके हृदय से पुकार करके, आप स्वयं देखना एक दिव्य अनुभूति होगा। जो अनुभूति होने पर कभी भी जिंदगी में भले ही सारा दुनिया तुम्हारी छूट जाएगी, लेकिन कभी प्रभु का भजन कभी नहीं छूटेगा। कभी वो व्यक्ति हरिनाम छोड़ ही नहीं सकता, क्यों? उनने स्वयं अनुभूति वो चीज को किया है। जो अनुभूति जो चीज है, अलग चीज होता है, हैं? किसने बोला, हमने सुना, लेकिन हम स्वयं हरिनाम करते करते हमें जो अनुभूति होगा ना, फिर कभी भी वो व्यक्ति जिंदगी में भजन छोड़ ही नहीं सकता है। कमी तो भजन में नहीं ना, भजन में कमी तो हमारी अंदर में कमी है, हैं? इसलिए यहाँ नारद जी कहते हैं, उसको बाद में मेरी हृदय जो व्याकुल हो गया भजन करते करते करते, हृदय में जो व्याकुल हो गया, मैंने क्या देखा? हृदय में धीरे धीरे भगवान का लीला धीरे धीरे प्रकट होने लग गया। मैंने क्या देखा? मेरी चक्षु, मेरी इंद्रियों को दिव्य होने लग गया, और भगवान की धीरे धीरे शरीर का जो सुगंधि मेरे नासिका में, ठाकुर जी की धीरे धीरे सुगंध आने लग गया। अब लोग माधुरी जी का अध्ययन में पढ़े ना, भावावस्था में जो लक्षण है, हैं? कहते नासिका में कभी कभी ठाकुर जी की चरण की नुपुर की छम छम आवाज होने लग गया। कभी कभी ऐसे लगता है जैसे ठाकुर जी आए
हमें अपना अधरा अमृत पिला करके चले गए। साधक क्या करता है, अपना होठ को चाटने लग जाता है, मेरे किसी ने अधरा अमृत पिला कर चले गए। कभी कभी क्या होता है, मानव कोई आए हमें स्पर्श करके गए, ए रोंगटे खड़े हो जाते। कभी कभी ठाकुर जी सामने ऐसे प्रकट होते हैं, ठाकुर का शरीर का जो जो तेज है, उनका वस्त्र अलंकार को जो छटा से आंख एकदम चकाचौंध हो जाता है, हैं? इसलिए कभी कभी ठाकुर जी मेरे जैसे स्पर्श करते रोंगट, इसलिए कहते ये सब कैसे भावावस्था है, हैं? कहते उस धीरे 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 भगवान की शरीर की जो सौंदर्य धीरे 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 मेरी इंद्रियों के अंदर में प्रकट होने लग गया। जब प्रकट होने लग गया इतने में उसको देख करके मेरे आंखों से तो आंसुओं की झरी, आंखों में आंसुओं की झरी बहने लग गई। झरू झरी बहने लग गए तो उसमें इतने आनंद में मैंने विभोर हो गया और मेरे आनंद से आंखों से प्रेमाश्रु मेरी आंखों से बहने लग गई। और इतने में करते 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 इतने में भगवान प्रत्यक्ष होने का था, मतलब साक्षात रूप में ठाकुर जी मेरे को दर्शन देने का था, बस इतना होकर के देने से पहले मैं इतने भाव में विभोर हो गया ठाकुर का अंतर्ध्यान हो। ठाकुर का दर्शन अभी होने वाला था दर्शन, लेकिन होते होते ठाकुर का दर्शन हमारी नहीं हुई। नहीं होने पर यहाँ पर उदाहरण देते हैं, जैसे एक प्राप्त धन जैसे हमारे खो गया, मिला हुआ धन जैसे हमें जैसे हाथ से चला गया, इसलिए कैसे और एक उदाहरण देकर समझाते हैं। जैसे जेठ के महीना एकदम कड़ी धूप है तुम्हारी, कड़ी धूप पड़ा हुआ, कोई व्यक्ति बड़े दूर से चलते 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 आ रहे, अरे प्यास के मारे छाती फटते जा रहा है, अगर किसी ने आते ही सुंदर मीठा पानी में थोड़ी सी मिश्री डाल करके, थोड़ी सी नींबू डाल करके, अगर किसी ने आपको एक गिलास शरबत किसी ने दिया और थोड़ी सी एक घूट पिला करके निकाल लिया, पर क्या होगा? बोले भैया देना नहीं तो नहीं देता ना, फिर एक घूट पिला करके तुमने छीन क्यों लिया? देता नहीं तो देता ही नहीं, लेकिन एक घूट पिला करके तुमने निकाल क्यों लिया? जैसे उसकी मन में एकदम छटपटा सा आती है कि ठीक है ऐसे ही, जब ठाकुर जी झलक दर्शन दे करके दर्शन देने से पहले जब चले गए, मेरे हृदय तो एकदम व्याकुल हो गया। व्याकुल होने पर इतने में मैंने कोशिश करने लगा, फिर कैसे दर्शन हो, फिर कैसे दर्शन हो, कैसे दर्शन हो, लेकिन चेष्टा करने पर भी दर्शन नहीं हुआ। इतने में आकाशवाणी, भगवान की गंभीर स्वर से उनकी आकाशवाणी, बड़ी ठाकुर जी मीठी मीठी स्वर से उन्होंने मेरी दुख को दूर करने के लिए ठाकुर जी आकाशवाणी किया, बोले देखो ये जो संसार में तुमको एक बार मैंने जो दर्शन दिया है ना, इसलिए दर्शन दिया केवल तुम्हारी उत्कंठा को बढ़ाने के लिए। इसलिए कहते अभी पक् को कसाया नाम दुर्दश अहम को जोगी नाम, अभी तुम्हारे हृदय में कुछ अनर्थ मिला है, पूरा अनर्थ है। अभी कहते ना एक दश वर्तिनी बहु दश वर्षिनी, उसके बाद में प्राय की, उसके बाद में पूर्णा आत्यंतिक पूर्णा है, हैं? कहते इसी तरह अभी तुम्हारी हृदय संपूर्ण अनर्थ से तुम्हारे हृदय अभी दूर नहीं हुआ, अभी कुछ कसाई है, अभी कुछ कमी तुम्हारे हृदय में, मैंने एक साथ में दर्शन नहीं देता हूँ, हैं? इसलिए मैं एक बार इस शरीर में, इसी शरीर में केवल एक बार मैं उत्कंठा को बढ़ाने के लिए एक झलक दर्शन देता हूँ, पूरा दर्शन मेरा होता नहीं। इसलिए कोई चिंता मत करो, हैं? कोई चिंता मत करो, चिंता नहीं करके जो ठाकुर जी चले गए उसी समय में उत्कंठा में अतिशय वृद्धि होने लग गई, और धीरे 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 मैंने इसे साधक शरीर में मैंने धीरे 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 भगवान की भजन करना शुरू कर दिया। जब भक्ति करना शुरू कर दिया, कहते भक्ति करते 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 अभी मैं लज्जा परित्याग करते करके अनंत देव का नाम को उच्चारण करते हुए भगवान की जो रहस्यमय लीलाओं को मैं चिंतन करता था, ऐसे पर्यंत करते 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 क्या हुआ, मेरे स्वरूप सिद्ध हुई। स्वरूप सिद्ध मतलब क्या है? हाँ, इसलिए हर जीव के हृदय में एक रस विद्यमान है, जैसे शांत दास्य सख्य वात्सल्य मधुर, ये पंचरस में कोई ना एक रस जीव का हृदय में ये विद्यमान, कभी ये साधन करते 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 वो रस अपने आप प्रकट होता है। लेकिन पहले ऐसे नहीं, पहले मनमानी एक रस को सोच लिया,
हम भगवान का सखा लगते हैं, हम भगवान की बच्चे माँ लगते हैं, भगवान की मैं सखी लगता हूँ, नहीं तो भगवान का कोई सखा नहीं। मनमानी में ये रस को नहीं सोचनी चाहिए, मनमानी में ये रस को नहीं सोचनी चाहिए हैं। इसलिए सहजिया, सहजिया हम क्यों एक सहजिया नाम बताया, हम कहते ना ये बाबा जी लोग को सहजिया है। सहजिया मतलब क्या है, जो दुर्लभ वस्तु है वो दुर्लभ वस्तु को सहज मान लिया है। वो अपक्व अवस्था में, ये अपक्व पाचन पकने से, जैसे कटहल होता है ना, प्रभुपाद ने का नाम दिया इचोड़ा पाका, ये बंगला में नाम समझते ना, इचोड़ा पाका। इचोड़ मतलब होता है बंगाल में जो कच्चे अवस्था में जो कटहलों खाते हैं, इसको कहते हैं इचोड़, कच्चा अवस्था में। लेकिन वो जब तक वो पुष्ट नहीं होता ना, तब तक वो पकेगा तो उसको खा नहीं सकते हो। वो पुष्ट होकर जब कटहल पकता है, बंगाल में ज्यादा तो पका करके खाते हैं, इधर ज्यादा कच्चा में खाते हैं, बंगाल में ज्यादा पका करके खाते हैं। ये चीज को अच्छे तरह से समझ लो हैं, ये सहजिया मतलब क्या है। इसलिए कहीं से इनकी चक्कर में हमें नहीं पड़नी चाहिए हैं, इस चीज को समझ लो। इसलिए प्रभुपाद जिसका नाम बताया इचोड़ पका, प्रभुपाद ने ये नाम दिया है, मतलब कच्चा अवस्था में जोर जबरदस्त इसको पका करके खाना। और जब कच्चा अवस्था में पक जाती ना, दो कच्चा में भी कहीं नहीं खा नहीं सकते, पक्का अवस्था में नहीं खा सकते, दोनों ही अवस्था में खत्म है, प्रभुपाद ये नाम दिया। ठीक उसी तरह जब तक ये स्वरूप सिद्धि अवस्था नहीं आता है, तब तक जीव का हृदय में हम कौन सा रस में भगवान को भक्ति करनी चाहिए, दास रस ना, सख्य रस ना, बात्सल रस ना, मधुर रस है उस, तब तक पता नहीं चलता है ये स्वरूप सिद्धि। लेकिन ये कब होता है, ये पहले नहीं हो जाता। गुरु जी कहते हैं ये आसक्ति अवस्था में ये थोड़ी सी केवल अंकुर होता है, आसक्ति अवस्था में केवल अंकुर होता है, फिर जब उसको बाद में उसका भावावस्था में थोड़ी सी बढ़ता है, अब प्रेमावस्था में पूर्ण रूप में होता है। इसलिए कहते जब तक ये स्थिति, लेकिन अभी हमारे अंदर में श्रद्धा का सब ही नहीं। श्रद्धा का जो डेफिनेशन दिया है, श्रद्धा शब्द का है कृष्ण सुदृढ़ निश्चय, कृष्ण भक्ति कैले सर्वकर्म कृत है, इसको कहते श्रद्धा। जब कृष्ण भक्ति श्रद्धास्तु अन्य उपाय वर्जनम है, इसलिए श्रद्धा जो पक्का श्रद्धा हो जाती है, उसमें क्या हो जाता है, भले ही दुनिया में कुछ भी हो जाए भगवान के भजन कभी नहीं छोड़ता है भक्ति। लेकिन हमारी भक्ति कैसे, थोड़ी सी अगर इधर उधर हो गया ना, बस भजन भजन को एक तरफ, गुरु वैष्णव कभी कभी एक तरफ में रख लेते, जा जरूरत नहीं है। हम इसलिए सब छोड़ छाड़ करके आए, हम साधारण करके अभी, इसलिए भक्ति का भय भी नहीं, श्रद्धा का सा भी नहीं। लेकिन उसी अवस्था में क्या सोच, तो लोग क्या सोच, हम अमुक गोपी, हम ये मंजरी, रसगुल्ला मंजरी, हाँ लेडी की मंजरी, कचौड़ी मंजरी बन गए सब के सब हैं, मंजरी सब मंजरी बन जाते हैं। हाँ फिर एक मंजरी फिर दूसरे मंजरी को लेकर के गड़बड़ी करते हैं हाँ, इसलिए इसे जितने गड़बड़ी है, इसलिए इसको कहते हैं सहजिया। यहाँ पर इसलिए हमारे जो रघुनाथ दास गोस्वामी हैं, उनका कौन सा ग्रंथ है, मन शिक्षा। पहले कहते कहाँ से, बोले गुरो गोष्ठे गोष्ठा लयसु, यहाँ से शुरू करते हैं हैं, कैसे धीरे धीरे उपदेशामृत किसकी है, श्री रूप गोस्वामी का, वो सबसे पहले कहाँ शुरू करते हैं, बाच वैगम मन स क्रोध वैगम, यहाँ से शुरू किया। पहले वाणी का वेग को कंट्रोल करो, मन का वेग को कंट्रोल करो, जुहा वेग को कंट्रोल करो, अपना इंद्रिय को कंट्रोल करो, भक्ति की प्रतिकूल वस्तु को छोड़ो, भक्ति की अनुकूल वस्तु को ग्रहण करो, यहाँ से शुरू करते हैं हैं। यहाँ से तो शुरू किया ही नहीं, क्लास वन का ABCD तो पढ़ा ही नहीं, और PhD ग्रंथों को लेकर बैठ गया, कुछ होने वाले नहीं। इसलिए महाप्रभु ने शिक्षा अष्टक का पहला क्या बोले, चेत दर्पण मार्जन, पहले अपना चित्तरूपी दर्पण को परिष्कार करो, भव महादवाग्नि निर्वापण, फिर धीरे धीरे एक श्लोक में 7 स्टेज बताए, फिर एक एक श्लोक में भी त्रिनाद भी सुननी चाहिए ना, तीन सभी घास से भी ज्यादा दीन हीन बनो, सबको सम्मान दो हैं। इसलिए ये सब इस क्रम है। इसलिए यहाँ पर प्रभुपाद कह रहे हैं, यहाँ पर कहते देखो फिर इनका क्या हुआ, कि जिस समय स्वर्ग सिद्धि लाभ हुई, उसी समय में फिर जैसे आकाश में विद्युत चमकती है हैं, जैसे आकाश में विद्युत चमकती है, ऐसे आकाश में जैसे विद्युत जैसे चमकी, इतने में मेरे मृत्यु उपस्थित हुई, मृत्यु मेरी उपस्थित हुई, मृत्यु जब मेरी उपस्थिति हुई, इतने में मैंने एक साथ में
ये भौतिक शरीर को छोड़ना और उसको साथ साथ में जो चिन्मय देह को प्राप्त एक साथ में मेरी हुई है, एक साथ में मेरी हो गई, जैसे आकाश में विद्युत चमकते हुए, जैसे ये शरीर को छोड़ना और दिव्य शरीर को, चिन्मय शरीर को प्राप्त करना, कहते एक साथ में ये दोनों चीज एक काल में मेरी हुई है। लेकिन जिस समय कल्प का अवसान हुआ, कल्प शेष हो गया, कल्प शेष ध्वंस होने के बाद में कि जैसे श्री एकार्णव जल में जो भगवान नारायण शयन करते हैं, कहते एक बार जब श्वास को लेते हैं क्या होता है, ये विश्व ब्रह्मांड भगवान के अंदर आ जाता है। जब एक बार छोड़ते हैं श्वास को, फिर विश्व ब्रह्मांड सृष्टि प्रकट हो जाता है। इसलिए जब उन्होंने श्वास को ग्रहण किया, विश्व ब्रह्मांड सबके सब में भी उनके अंदर में चला गया। लेकिन जब भगवान ठाकुर श्वास छोड़े, फिर विश्व ब्रह्मांड दोबारा सृष्टि हो गया। जब ठाकुर जी सृष्टि हो गया, फिर मैंने कहते मैंने मरीचि की, ब्रह्मा जी की मानव संतान मरीचि रूप में मैंने प्रकट हुआ। फिर मैंने ब्रह्मचर्य धारण करते हुए मैंने जब गिरिराज गोवर्धन जहाँ पर नारद कुंड है, कहते गिरिराज को आश्रय करते हुए मैंने जब भजन किया, इतने में बोले देवदत्ताम इमं वीणा स्वर ब्रह्म विभूषितम, कहते वहाँ पर भगवान की दिव्य रासलीला में श्री जुगल सरकार की दर्शन हुई और श्री राधा रानी अपना प्रसाद वीणा मुझे प्रदान की। और ये वीणा प्रदान करके जब जब मैंने ये वीणा में हैं स्वर को साधन करता हूँ, इसलिए कहते जिसका नाम है कहते सप्त स्वर में कौन सा, कहते लिंग पुराण में बताया, कहते जो स्वर है तीन तरह का है, उदात अनुदात और स्वरित, तीन तरह का स्वर है, तीन तरह का स्वर है, समझती हो, उदात अनुदात स्वरित, का जैसे कू कू, जैसे मुर्गा डाकता है ना, उसको तीन, उसका तीन स्वर होता है उदात अनुदात। कहते उसको बाद में कहते स्वर सात स्वर कहते हैं, षडंग ऋषभ गांधार मध्यम पंचम वैवत्व और निशा, ये सात स्वर का स्वर है। सारे गा मा पा धा निशा ऐसे बोलते हैं ना, सोचे से कहते ये सब तो स्वर है। कहते सब तो स्वर में जब राधारण की वीणा मुझे प्रदान की, जब जब वो वीणा में मैंने सप्त स्वर से भगवान की कीर्तन करता हूँ, नारद मुनि बाजाए वीणा राधिका रमण नामे, जब मैं नाम लेता हूँ ठाकुर जी दौड़ दौड़ के आकर के मेरे को दर्शन करते हैं। और मैं जहाँ चाहता हूँ, ये मन जितने तेजी से ये गति करता है, ये शरीर भी उतना तेजी से ये शरीर भी गमन करता है, वैकुंठ में वैकुंठ बाहर जहाँ चाहता हूँ सर्वत्र भगवान का नाम कीर्तन करता हूँ और आनंद में संसार में मैं घूमता रहता हूँ। इतने में नारद जी अपना व्यास देव, ये मेरी जीवन चरित्र है, अगर तुम भी जीवन में शांति पाना चाहते हो, तुम सारे ग्रंथ को रचना की शांति क्यों नहीं मिली, कारण है जथा धर्म दयाचार था मुनि बर्ज्यानु कीर्तित न तथा वासुदेवस्त महिमा जनिवर, मतलब दूसरे दूसरे धर्म को तुमने जितने बढ़ा चढ़ा करके बोले, लेकिन भगवान की जो अमल जस है, उनका जो कीर्ति है, भगवान की जो महिमा को तुमने नहीं गाई। इसलिए मैं ऐसे ही भजन करते करते साधु संतों की गुरु वैष्णव की आनुगत्य में ही भजन करते करते आज मैंने ये नारद शरीर प्राप्त किया, सर्वत्र भगवान के गुणगान कीर्तन करता हूँ, इसलिए मैं आनंद में रहता हूँ। अगर तुम भी जीवन में आनंद मना चाहते हो, क्या करो, गुरु वैष्णव का चरणों को आश्रय लेते हुए तुम भी भगवान की गुण में हम को गाओ, तुम भी जीवन में शांति तुम्हें मिलेगा। इसलिए उन्होंने हाँ भक्ति योग ने सम्यक प्रणहिता मले अपस्यम पुरुषम पूर्णांग मायांच तत अपाश्रय, जब उन्होंने भक्ति योग समाधि के द्वारा उन्होंने समाधिस्त हुए, कहते अपस्यम पुरुषम पूर्ण, कहते उन्होंने पूर्ण पुरुष को दर्शन किया। तो कहते पूर्ण पुरुष दर्शन किया मतलब कभी कृष्ण को दर्शन किया, बोले नहीं, उनको साथ में से राधा रानी को दर्शन किया, बोले और कुछ दर्शन किया कि नहीं, बोले जैसे अष्ट सखियों को साथ में कृष्ण कैसे वेष्टित है, कैसे उन्होंने बंसी बट को नीचे हैं, कैसे अष्ट सखियों को अष्ट मंजरी अष्ट सखी, फिर उनकी ग्वाल बाल श्री वृषभानु महाराज कृतिका सुंदरी, उनकी सबके सखा सखी पूरा उदाहरण देते हैं। जैसे कोई बोले हमने चंद्रमा को दर्शन किया, क्या केवल चंद्रमा दर्शन होता है, उसको तारे उसका मंडल पूरा आकाश सबके सब दर्शन होता है। इसलिए अपस्यम पुरुषम पूर्णम, पूर्ण पुरुष दर्शन किया मतलब क्या है,
उन्हें संपूर्ण गोलोक वृंदावन गुण ने दर्शन उन्होंने किया है, इसलिए अपश्यम पुरुषम पूर्णम। फिर कहते कैसे पूर्ण पुरुष को दर्शन किया, बोले भक्ति जोगे न। यहाँ शिक्षा देते हैं भक्ति को द्वारा ही भगवत प्राप्ति हो सकता है, और किसी को ज्ञान कर्म योग से नहीं, केवल भक्ति को द्वारा ही वो पूर्ण पुरुष दर्शन कर सकते हैं। फिर क्या देखा, माया चतत अपाश्रम। फिर देखा माया लज्जित तो होकर के उनको पीछे खड़ी, बोले लज्जित तो होकर क्यों खड़ी, बोले कारण यही है, कहते ये माया क्या करती है, ये जीव को सुख स्थूल और सूक्ष्म शरीर दे करके ये संसार में जीव को दुख कष्ट देती हैं, इसलिए जो दुख कष्ट देना वो अच्छा काम थोड़ी है, अच्छा काम नहीं है, इसलिए वो लज्जित होकर के भगवान की पीछे खड़ी हुई है, हैं पीछे खड़ी हुई। फिर उन्होंने क्या देखा, कैसे ये जीव भगवान को भूल करके जीव कैसे संसार में आता है, और संसार में आने पर माया क्या करती, खूब कोड़े मारती हैं, उसको खूब कोड़े मार रही हैं, खूब कोई तन से दुखी, कोई मन से दुखी, कोई धन से दुखी, कोई परिवार से, कोई बीवी से दुखी, कोई बच्चे से दुखी, पति से दुखी, दुखी दुखी कोड़े खूब मार रही हैं। लेकिन उन्होंने क्या देखा, ये तो कोड़े मार रही हैं, लेकिन जितना कोड़े मार रही ना जीवी उनसे अलग नहीं हो रही, उतना चिपकते जा रही। अब संसार में देखना बहू भी गाली देती हैं, पत्नी भी गाली देती हैं, बच्चे भी गाली, शब्द गाली, जो संसार में जो भरण पोषण करते देख लेना, घर गृहस्थ किए हो कभी, किए नहीं, बच गए तुम लोगों ने, हाँ वो कहती ना वो पत्नी, बोले जिंदगी में पहला बार रो लिया, अभी आज से मेरा रोना बंद, कल से तेरा रोना शुरू हो जाएगी, हैं इसलिए रोना ही दोना, कुछ है ही नहीं उसमें, वो क्या बोल रहे थे ना, गृहस्थ होकर रोए नहीं, साधु होकर सोए नहीं, इसलिए कहते करे रोना ही रोना संसार में, और कुछ है ही नहीं, रोना ही रोना और कुछ है नहीं। लेकिन ये माया खुद चाबुक मारती है, खूब पिटाई करती है, लेकिन जितने पिटने पर ही है ना, अब देखना ना संसार का लोग अनाशक्ति होता है, जितने पिटाई खाती है, जितना दुख कष्ट है, उतना ही ज्यादा चिपकते हुए जा रहा है, उतना संसार में आसक्ति, उतना बेटा बेटी नाती पोतियों में है, उतना ही आसक्ति होते जा रहे हैं, संसार से इनका वैराग्य नहीं हो रही है। इसलिए व्यास देव जी ने देखा ऐसे जीव का कल्याण होने वाले नहीं, नहीं कल्याण होने वाले। फिर क्या करना पड़ेगा, उसको कुछ डोज देना पड़ेगा, कुछ दवा देना पड़ेगा है उसके लिए। फिर क्या किया, तो उन्होंने ये भागवत ग्रंथों को भक्ति उन्होंने प्रदान किया, भागवत ग्रंथों को उन्होंने प्रदान की। जब ये जीव भगवान की भक्ति की तरफ में बढ़ते जाएगी, ये माया अपने आप दूर होती जाएगी। अगर केवल माया, अगर कोई व्यक्ति बोले काम छोड़ो, क्रोध छोड़ो, लोभ छोड़ो, मोह छोड़ो, ये माया माया जितना बोलोगे ना उतना उतना फंसोगे, जितने माया माया करोगे उतना ही फंसोगे। क्या करो, पहले बताया ना जैसे कहीं कांटा चुभ गई, वो कांटा को निकालने के लिए फिर दूसरा कांटा जरूरत है, हमारे हृदय में कौन सा कांटा, माया की कांटा चुभ गई, अब इसको छोड़ने के लिए दूसरे कांटा लो, कांटा मतलब क्या, भक्ति की, भक्ति का नियम बना दो, रोज क्या करेंगे, मंगल आरती में आएंगे, तिलक करेंगे, गुरु मंत्र जप करेंगे, कीर्तन में बैठेंगे, कथा में बैठेंगे, हरि नाम करेंगे, ठाकुर जी का सेवा करेंगे, बस करते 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 देखना, हम लोग बचपन में आए मंदिर में, बचपन में आए, लेकिन कैसे जीवन बीत गया ना पता नहीं चला, इतना बूढ़े हो गए, बाल पक गया, सब हो गया, लेकिन पता ही नहीं चला कितना जल्दी, कैसे जीवन इतना जल्दी बीत गया, कारण क्या है, हमें क्यों पता नहीं चला, चूंकि दिन भर भगवान के कीर्तन कथा भजन में समय जा रहे, पता नहीं, लेकिन जो संसार में ना जीवन बीतती नहीं सहज में ही, उनका समय नहीं जा रहा है किसी तरह से माया के द्वारा, हाँ ये समय कैसे, क्यों भगवान भजन नहीं कर रहे ना, जो भजन कर रहे हैं वैष्णव संगतमान आनंदित अनुखन, वैष्णव साथ में ही आनंद है भगवान के भजन में, और माया में तो दुखी दुख है, इसलिए उन्होंने फिर जीव के कल्याण करने के लिए उन्होंने क्या की, अरे उन्होंने ये भागवत ग्रंथों को रचना की। जीव जैसे ये भागवत धर्म में, भगवान की भक्ति में, भगवान का नाम कीर्तन में अगर जीव अगर इसे डूब जाएगा, माया अपने आप संसार की माया छूट जाएगी। निताय गौर ब्रह्मानंदे अच्छा कृपा सिंधु।